हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल फतेह एंटरप्राइजेस। कैसे आप सब लोग? खूब बड़े हो गए, बढ़िया रहना यार। शाम के बज चुके हैं 4। तो आज हम फ़ोन रिपेयर कर रहे थे, वीवो Y15। किसी का फ़ोन आया था, डिस्प्ले डालनी है, पूरा खोला हुआ फ़ोन। तो पूरा खोल के चेक करके डिस्प्ले डालनी है। तो मदरबोर्ड भी ओके कर दिया हमने। मदरबोर्ड भी ख़राब था इसका, देखिए आपको दिखाते हैं, अभी ऑन करके भी दिखाएंगे फ़ोन। तो इसकी डिस्प्ले डालनी है। डिस्प्ले मंगवाई है हमने कॉम्बो GX का। देखिए कॉम्बो भी बढ़िया है ये वाला। तो आजकल यही चल रहा है मार्केट में कॉम्बो। और भी कॉम्बो कई हैं, कई कंपनीज हैं, बहुत कंपनीज हैं, सारी कंपनीज बनाती हैं। तो अब हम जो इसको फिट कर रहे हैं फ़ोन को, लास्ट तक प्लीज़ वीडियो में बने रहिए। वीडियो ये जो आपको बहुत अच्छे लगने वाली है। तो इसमें आपको एक और प्रॉब्लम बताई थी, क्या थी, तो वो भी हमने सॉर्ट आउट कर दिया है। तो प्लीज़ लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। तो पहले इसकी हम कॉम्बो फिट करते हैं, तो आपको दिखाते हैं इसका कॉम्बो कैसे फिट होगा। आप प्लीज़ लास्ट तक में वीडियो में बने रहिए। तो उसको यार बिल्कुल साफ किया है हमने। अच्छी तरह इसको साफ करना पड़ता है यार, बिल्कुल, क्योंकि हड्डी है यार, हड्डी में कुछ ना कुछ रह जाता है यार। अब चेक करेंगे इसको डाल के कॉम्बो को, कि इसकी फिटिंग सेट बैठी है कि नहीं। देखिए यार, बिल्कुल सेट बैठी है फिटिंग यार। तो चलिए इसको फिट करते हैं, और इसको फिट कैसे करते हैं आपको बताते हैं। पहले क्या क्या यूज़ होता है इसमें। तो सबसे पहले यार हम इसको ग्लूइंग करेंगे स्क्रीन लगाने से पहले। तो ये हमने स्क्रीन निकाल ली पहले। तो यहाँ से हम इसको ग्लूइंग करेंगे। आप E800 यूज़ कर सकते हैं, या फिर T700 ज़्यादा पक्की है, ब्लैक कलर की होती है जो, बट मैं ये वाली यूज़ करता हूँ E800 ग्लू। तो ये अच्छी रहती है। आप प्लीज़ लास्ट तक वीडियो में बने रहिए, आपको दिखाते हैं। तो इसको है कि इसको अब स्प्लिटर पे जब स्प्लिटर मशीन पे रखते हैं, तो ये जल्दी से जो है ग्लू ओके हो जाती है, मतलब खुल जाती है प्रॉपर तरीके से। अब इसको ग्लूइंग करते हैं हम प्रॉपर तरीके से। ज़्यादा नहीं करनी होती यार, फिर जब कई बार खोलने में प्रॉब्लम होती है, फिर स्प्लिटर मशीन को जो हीट होती है वो ज़्यादा रखनी पड़ती है हमें। तो अब हम इसको जो डिस्प्ले फिट करेंगे। ये देखिए डिस्प्ले होगी इसकी फिट। तो टूल्स मैंने मंगा लिए थे यार। तो यार इसमें ना थोड़ी सी ये होता है कि पत्ता थोड़ा बड़ा होता है इसका। जी। तो अब हम इसकी बैटरी लगाएंगे इस फ़ोन की।
तो ये बैटरी भी लग गई और पत्ता भी लग गया। अब इसको जो है मेन जो इसकी जो है वो हमें जो है इसको प्रॉपर तरह से फिटिंग करनी है ऊपर। तो ये होती है इसकी मेन फिटिंग, देखिए आपको दिखाएंगे। तो पहले ये जो सेंसर है ये भी जोड़ना पड़ेगा यार, सेंसर मेन होता है इसका यार, ये सेंसर इसके बगैर ये फिंगर, इसका फिंगर जो होता है फिंगर इस साइड पे होता है वो चलेगा नहीं, तो फिंगर इसका लगाना पड़ेगा यार पहले। ये फिंगर भी लग गया जी। तो अब इसको हम इसकी जो स्क्रूइंग है वो करेंगे। मैंने पहले भी कहा था यार, पूरी जो स्क्रूइंग करेंगे तो ठीक रहता है फ़ोन, क्योंकि कई बार यार जो बैटरी का इसका बैटरी का इसके अंदर सेंसर होता है, कई बार खुल जाता है यार। तो प्रॉपर तरीके से यार, एक मिनट यार आपका खोलना पड़ेगा यार दोबारा, क्योंकि एक्चुअली मुझे लगता है ये प्रॉपर तरीके से फिट नहीं हुआ। ये थोड़ा बारीकी का काम है यार, ये रिपेयरिंग करना बहुत, तो कस्टमर तभी सेटिस्फाइड होता है यार। एक्चुअली क्यों नहीं फिट हो रहा, क्योंकि यहाँ पे मैंने पेज लगा दिया यार। क्यों लगाया था पेज वो भी बताता हूँ आपको, क्योंकि इसका जो मदरबोर्ड है बार बार गिर रहा था यार। अब ये प्रॉपर तरीके से फिट हो जाएगा। तो अब स्क्रूइंग करेंगे यार। अरे मुझे इतना इसमें आता नहीं, प्रॉब्लम पता नहीं।
तो ये यार बहुत ही बरीकी का काम है, लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिए। लीजिए यार, अब फिट हुआ है प्रॉपर तरीके से। तो ये अगर ना फिट हो तो प्रॉपर फिटिंग नहीं आती फ़ोन की। तो ये वीडियो थी कि कैसे मतलब इसका जो प्रॉपर तरीके से डिस्प्ले फिट होता है फ़ोन का। तो इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कर देना, कमेंट भी कर देना यार ये वीडियो कैसी लगी आपको। हम तो आपको बता दिया यार कैसे रिपेयर होता है फ़ोन, तो कोई फीस वगैरह कुछ नहीं, बट ये है कि आपको 3-4 महीने का टाइम देना पड़ेगा इस पर। मेरे को तो यार भाई पूरा ही 1.5-2 साल लग गया था ये सीखने में। तो तभी जाके पहले मैं एक्सेसरी का काम तो अभी भी करता हूँ, बट कि मतलब फ़ोन रिपेयर करता मैं मतलब आता था, बट मैंने हाथ नहीं डालता। अब मुझे प्रॉपर तरीके से आ गया, मैंने सारी ट्रेनिंग ले ली है, कंप्लीट कर लिया। अपने गुरुजी है मेरे यहीं पर खरड़ में, नाम नहीं लूँगा उनका, बट उन्होंने मुझे सारी ट्रेनिंग दे दी कि आपने रिपेयर कैसे करना है फ़ोन। तो चलिए अब इसको जोड़ते हैं यार। फ़ोन रेडी है बिल्कुल भाई। अब इसको हम करेंगे रबर बैंडिंग। ज़रूरी होती है यार, नहीं करोगे तो स्क्रीन खुल जाएगी यार।
तो ये थी यार छोटी सी वीडियो। फ़ोन ओके है एकदम से। ये हमारे कस्टमर का फ़ोन है, तो हम चाहते हैं कि फुल सेटिस्फेक्शन। फ़ोन कर दिया जी ओके, बिल्कुल ओके। आपको दिखा देंगे, स्क्रीन चल रही है, यहाँ से ऑन करके भी दिखा देते हैं। रुकिए, आपको बैटरी डाउन है इसकी, ये देखिए स्क्रीन ओके है बिल्कुल। थैंक यू, आप लास्ट तक वीडियो में बने रहिए। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो और नए नए फ़ोन जैसे भी आते रहेंगे, कोई बड़े फ़ोन आएंगे उनकी डिस्प्ले भी रिपेयर मैं करके आपको दिखाया करूँगा। तो इसको वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना ये वीडियो आपको कैसी लगी। थैंक यू वेरी मच।